Good morning, children. I welcome you all in the political science session of standard 10th. Already instructed that you will be ready with your books. So I hope that you all have your books ready. And you may please take out page number 90 of your textbook. Today we will be discussing with the question answers of this lesson number 3, political parties. On page number 90, in the exercise, the first question is, choose the correct option from the given options and complete the sentences. The first one, when people come together and participate in electoral process to acquire political power, such organizations are called as political parties. Option number C is the correct answer. Second one, National Conference is a party in dash state. That is Jammu and Kashmir, option D. Justice Party, a non-Brahmin movement, was transformed into dash political party, and the answer is Dravid Munnetra Kazhagam, option number C. This was question number 1. Question number 2 is, state whether following statements are true or false. Also, you have to give reasons for your answers. Please note down, children, in geography you have to give only the reasons for the wrong statements. Wrong statements ko humko correct karna hota hai. Political science mein thoda bahut change hai. So please see that you don't get a confusion. Yahan par humko true false batana hai, saath hi saath humko ye bhi batana hai ki ye kyun true hai ya kyun false hai. Reason humko yahan par dena hai statement ka. Whatever is the statement, whether it is true or false. So the first one is, political parties act as a link between government and people. Ye statement true hai, iska answer hai page number 82. We will also do the next one, aur dono ke answers page 82 pe hain, ek saath hum mark karenge. Second statement jo hai, that is political parties are social organizations, ye bhi statement hamara true hai, aur dono bhi iske reasons jo hain wo hum page number 82 pe mark karenge. So let us move to page number 82 of your textbook. Page number 82 पे जो first हमारा question है, first statement है, political parties act as a link between the government and the people. इसके लिए आप page number 82 पे last paragraph देखेंगे right hand side पे. The fifth characteristic to act as a link between government and people. यहाँ पर ये जो paragraph है, इसमें तीन points हैं. फर्स्ट स्टेटमेंट जो स्टार्ट हो रहा है हमारा, पॉलिटिकल पार्टीज एक्ट एज अ लिंक, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है. दिस इज कंटिन्यूड टिल पेज नंबर 83, और पेज नंबर 83 पे यहाँ पर आकर वो कंक्लूड हो रहा है. हियर इट इज कंक्लूडिंग ऑन पेज नंबर 83 थ्रू पॉलिटिकल पार्टीज. तो यहाँ पे हमको ये दो मेन पॉइंट्स हैं इसके, पॉलिटिकल पार्टीज से लेकर पॉलिटिकल पार्टीज तक, पेज नंबर 83 पे. बट द क्वेश्चन स्टेटमेंट स्टार्ट्स फ्रॉम पेज नंबर 82. तो ये तीन स्टेटमेंट्स आपको यहाँ पे देने हैं. दिस क्वेश्चन कम्स फॉर 2 मार्क्स. सो सी दैट यू राइट एटलीस्ट 2 पॉइंट्स. फर्स्ट वाला नहीं चलेगा, फर्स्ट वाला क्वेश्चन का स्टेटमेंट है. सेकेंड और जो थर्ड, ये जो पॉइंट्स हमने मार्क किए यहाँ पे, दिस इज द मेन आंसर. सेकेंड हमारा स्टेटमेंट था अबाउट द पोलिटिकल पार्टीज आर सोशल ऑर्गेनाइजेशंस, ये भी स्टेटमेंट ट्रू है और इसका आंसर भी हमको पेज नंबर 82 पर दिया हुआ है. लेट अस सी वेयर इट इज ऑन पेज नंबर 82. ऑन द लेफ्ट हैंड साइड यू कैन सी हियर, आई हैव द लेफ्ट हैंड साइड ऑफ द पेज. सेकेंड पैराग्राफ है हमारा ये. मिडिल ऑफ द पैराग्राफ में आप देखेंगे इट इज एक्चुअली लाइन नंबर 12th 13th लाइन है यहाँ पे. इन दिस लाइन यू सी पोलिटिकल पार्टीज आर ऑल्सो अ काइंड, दिया है वहाँ पे, ऑल्सो नहीं लिखना है हमको. विल स्टार्ट विथ पोलिटिकल पार्टीज आर अ काइंड ऑफ सोशल ऑर्गेनाइजेशन, यहाँ से स्टार्ट करेंगे हम. एंड सच ऑर्गेनाइजेशन आर कॉल्ड पोलिटिकल पार्टीज, यहाँ तक ये मार्क करेंगे. इसमें फिर से हमारे पास तीन पॉइंट्स हैं. फर्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इज पोलिटिकल पार्टीज एक्ट से सोसाइटी तक का, ये जो फर्स्ट पॉइंट होगा हमारा. और सेकेंड इम्पॉर्टेंट पॉइंट होगा दैट वी कैन से दैट व्हेन पीपल फॉर्म ऑर्गेनाइजेशन से लेकर पॉलिटिकल पार्टीज, ये दो मेन पॉइंट्स होंगे. जो बीच का पोर्शन है यू मे राइट इट डाउन,
और इट इज़ ऑप्शनल, आप छोड़ सकते हैं उसको, पूरा लिखे तो बहुत अच्छा होगा. नेक्स्ट इज थर्ड स्टेटमेंट. थर्ड स्टेटमेंट सेज दैट पॉलिटिकल कोलिशन पॉलिटिक्स लीड्स टू इंस्टेबिलिटी. कोलिशन पॉलिटिक्स लीड्स टू इंस्टेबिलिटी, इसके लिए स्टेटमेंट जो है दिस इज़ अ फॉल्स स्टेटमेंट. ये स्टेटमेंट फॉल्स है और इसका आंसर मिलेगा हमको पेज नंबर 83 पे. राइट हैंड साइड यू कैन सी ऑन पेज नंबर 83. यहाँ पे राइट साइड में आपको आंसर मार्क किया हुआ है, थर्ड पॉइंट दिया हुआ है, आफ्टर द 1989 लोकसभा इलेक्शंस, यहाँ से स्टार्ट हो रहा आंसर हमारा. एंड इट इज़ कंटिन्यू टिल द एंड ऑफ द पैराग्राफ दैट इज एस्टैब्लिश्ड इन इंडिया. सो दिस इज द रीज़न फॉर द आंसर नंबर 2.3, दैट इज कोलिशन गवर्नमेंट लीड्स टू, कोलिशन पॉलिटिक्स लीड्स टू इंस्टेबिलिटी के लिए. फोर्थ वन इज शिरोमणि अकाली दल इज अ नेशनल पार्टी. दिस स्टेटमेंट इज अ फॉल्स स्टेटमेंट अगेन. पहले दो ट्रू थे और दूसरे दो फॉल्स हैं. इसका आंसर आपको मिलेगा पेज नंबर 88. ऑन पेज नंबर 88 यू आर गिवन द पिक्चर ऑफ दिस शिरोमणि अकाली दल पार्टी, साथ ही साथ उसके तीन पॉइंट्स दिए हैं. इस पॉइंट्स को हमको सेंटेंसेस बनाकर लिखना पड़ेगा. विल राइट डाउन शिरोमणि अकाली दल इज अ प्रोमिनेंट रीजनल पार्टी इन पंजाब एस्टैब्लिश्ड इन 1920. ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस शिरोमणि अकाली दल इज टू कल्टिवेट रिलीजियस एंड रीजनल आइडेंटिटी. थर्ड पॉइंट हम देंगे, इट अज्यूम्स पावर इन पंजाब फॉर मेनी ईयर्स, हेंस इट इज अ रीजनल पार्टी नॉट अ नेशनल पार्टी. इस प्रकार से इसके तीन रीजन्स होंगे. नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 3, दैट इज एक्सप्लेन द फॉलोइंग कॉन्सेप्ट्स. हियर वी हैव टू क्वेश्चंस फॉर एक्सप्लेनिंग द कॉन्सेप्ट. द फर्स्ट वन इज रीजनलिज्म, जिसका आंसर हमको मिलेगा पेज नंबर 86 पर, और नेशनल पार्टीज जिसका आंसर है पेज नंबर 84 पर. लेट अस सी वन बाय वन. फर्स्ट कम ऑन पेज नंबर 86. पेज नंबर 86 पर रीजनलिज्म के लिए आपको लास्ट पैराग्राफ देखना है. सी द लास्ट पैराग्राफ ऑफ लेफ्ट हैंड साइड. द फीलिंग ऑफ अफिनिटी स्टार्ट्स फ्रॉम योर लास्ट पैराग्राफ. यहाँ से लेकर रीजनलिज्म तक ये हमारा फर्स्ट पॉइंट होगा. सेकेंड पॉइंट विल स्टार्ट अगेन फ्रॉम पीपल, कंटिन्यूएशन में है, एंड इट विल कंटिन्यू टिल राइट हैंड साइड हियर ऑफ देयर रीजन. दूसरा पॉइंट इसका आएगा, नेक्स्ट पॉइंट जो आएगा इसका 6 देखेंगे आप. लास्ट वर्ड रीजनल से स्टार्ट हो रहा, रीजनल आइडेंटिटी से लेकर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज तक. दिस इज आंसर नंबर 3.1. एक लास्ट पैराग्राफ लेफ्ट हैंड साइड का और राइट हैंड साइड में इसके ये चार लाइंस लेने हैं हमको. सो दिस इज द आंसर फॉर कंसेप्ट ऑफ रीजनलिज्म. नेक्स्ट इज नेशनल पार्टीज. इस नेशनल पार्टीज का आंसर जो है पेज नंबर 84 पे है. ऑन पेज नंबर 84 यू सी अ पिंक बॉक्स इज गिवन देयर. इस पिंक बॉक्स में जो फर्स्ट वाला पैराग्राफ है हमारा लेफ्ट हैंड साइड पे, टू गेट रिकॉग्निशन, ऊपर का पैराग्राफ लेना है, टू गेट रिकॉग्निशन एज अ नेशनल पार्टी द इलेक्शन कमीशन हैज प्रिस्क्राइब द फॉलोइंग कंडीशंस. इसके लिए हमको फर्स्ट कंडीशन लेनी है. वी नीड नॉट गिव द एग्जाम्पल, सिर्फ फर्स्ट कंडीशन ए पॉइंट हमको लेना है यहाँ पे. एंड आफ्टर दिस सेकेंड पॉइंट में हमको पार्टीज के नेम्स डिस्क्राइब करने हैं. आई हैव गिवन यू सम इम्पॉर्टेंट पॉलिटिकल पार्टीज ऑफ इंडिया आर. थ्री नेम्स आई हैव गिवन एंड रिटन एक्सेट्रा. यू कैन राइट 6-7 नेम्स दिए हैं हमारे बुक में, उसमें से कोई भी आप 3-4 नाम लिख सकते हैं. जो पूरे लिखे तो भी चलेगा. सो दिस वॉज द आंसर टू द कंसेप्ट ऑफ नेशनल पार्टीज. नेक्स्ट वी हैव, नेक्स्ट क्वेश्चन है आंसर इन ब्रीफ. इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है व्हाट आर द मेजर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज. द आंसर टू दिस क्वेश्चन इज गिवन ऑन पेज नंबर 82 एंड 83 ऑफ योर टेक्स्ट बुक. 82 एट द टॉप यू हैव कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज. यहाँ पर फर्स्ट जो कैरेक्टरिस्टिक है दैट इज टू बी इन पावर. इसमें से यू सी हियर सम लाइंस आई हैव अंडरलाइंड विद ग्रीन कलर. तो ये ग्रीन कलर जो लाइंस अंडरलाइन हैं दो सेंटेंसेस, ये आपको इसको डिस्क्राइब करने के लिए यूज़ करना है.
ये फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक होगा हमारा. सेकेंड कैरेक्टरिस्टिक इज टू परस्यू एन आइडियोलॉजी. पांचों कैरेक्टरिस्टिक्स यहाँ पे हम एक्सप्लेन करेंगे. टू परस्यू एन आइडियोलॉजी में फिर से यहाँ पर से दो सेंटेंसेस उठाएंगे हम. आई हैव अंडरलाइन देम विद अ ग्रीन. थर्ड कैरेक्टरिस्टिक इसका टू हैव अ पार्टी एजेंडा. हियर अगेन यू हैव अंडरलाइंड पार्ट. यू कैन राइट डाउन एनी टू सेंटेंसेस फ्रॉम योर. फोर्थ कैरेक्टरिस्टिक होगा हमारा टू एस्टैब्लिश अ गवर्नमेंट. इसमें दो ही सेंटेंसेस दिए हैं सो वी विल डू विद बोथ द सेंटेंसेस. कमिंग टू द नेक्स्ट पार्ट द फिफ्थ वन. फिफ्थ वन यहाँ पर लास्ट में स्टार्ट हो रहा है पेज नंबर 82 पे आपका. टू एक्ट एज अ लिंक बिटवीन द गवर्नमेंट एंड द पीपल. यहाँ से स्टार्ट होकर ये पेज नंबर 83 पे एंड अप हो रहा है. दैट वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड इन द प्रीवियस आंसर. फर्स्ट जो 2.1 का हमने ट्रू फॉल्स किए थे उसमें ये पॉइंट डिस्कस किए थे. सो सेम थिंग यू हैव टू कंटिन्यू हियर. और ये हमारा फिफ्थ कैरेक्टरिस्टिक होगा. कमिंग टू द लास्ट क्वेश्चन दैट इज व्हाट चेंजेस हैव टेकन प्लेस इन द नेचर ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज इन इंडिया. दिस आंसर वी विल फाइंड ऑन पेज नंबर 83. पेज नंबर 83 लेफ्ट हैंड साइड यू कैन सी हियर यू आर गिवन द चेंजिंग नेचर ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज. क्लियर दिया हुआ है. ये तीन पॉइंट्स हैं इसके. टू पॉइंट्स आर ऑन द लेफ्ट हैंड साइड एंड द थर्ड वन इज ऑन द राइट साइड. ये आंसर भी हमने ऑलरेडी डिस्कस किए हुए हैं ये पहला पॉइंट. सो दीज आर द थ्री पॉइंट्स फॉर द लास्ट क्वेश्चन ऑफ योर क्वेश्चन टेक्स्ट बुक 5.2. इसमें क्वेश्चन नंबर 5 मिसप्रिंट है बट वी हैव मार्क्ड इट एज 5.1 एंड 5.2 बिकॉज कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए. हियर वी एंड अप विद द क्वेश्चन आंसर सेशन ऑफ दिस लेसन एंड टिल द नेक्स्ट लेसन गुड बाय. हैव अ गुड डे.